वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट जरूर कर सकते हैं और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्द मिल जाएगी। और वीडियो अगर आपको देखनी हो तो ऊपर की तरफ आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्ट वीडियो में भी जा सकते हैं।